हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक इलेक्ट्रॉनिक्स। और दोस्तों ये जो मेरे पास एक एम्पलीफायर है जो कि रिपेयर के लिए आया है, और इसमें जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो साउंड का ही प्रॉब्लम है। तो आपको इस प्रॉब्लम को किस प्रकार से सॉल्व करना है वो बहुत सिंपल सा ट्रिक है दोस्तों। तो ये जो 4440 है उसको आपको मल्टीमीटर से पिन पे चेक करना है वोल्टेज, ठीक है, कि हमारा सभी पिन पे कितना वोल्टेज मिल रहा है। हालांकि यहाँ पे इस बोर्ड में सप्लाई है, अगर नहीं रहता यहाँ पे तो हमारा कार्ड में सप्लाई नहीं आता, ठीक है। तो आपको सबसे पहले किस प्रकार से चेक करना है, यहाँ पे आईसी हमारा जो है बिल्कुल हीट नहीं हो रहा है, थोड़ा भी नहीं हो रहा है। तो चलिए यहाँ पे हम इसको बोर्ड को थोड़ा निकाल कर बैक साइड से हम इसको वोल्टेज चेक करते हैं। आपको ध्यान रखना है दोस्तों कि इसका जो बॉडी है कहीं इधर उधर ज़्यादा जगह पे टच ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे कर लेना है और उसके बाद मल्टीमीटर को डीसी वाले को पॉइंट कर लेंगे, और उसके बाद हम एक पिन को ग्राउंड पे रखेंगे मल्टीमीटर का। और जो आप डिस्प्ले पे ये देख पा रहे हो, ये 4440 के जो पिन है उस पे जो वोल्टेज का रेंज होता है उसका ये है। तो सभी पिन पे हमें वोल्टेज चेक करना है कि आता है कितना आता है, ठीक है। तो मैं यहाँ सभी पे चेक कर रहा हूँ। तो लगभग मुझे 19 वोल्ट के आसपास में मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो ट्रांसफार्मर में इनपुट है दोस्तों वो लगभग 220 से ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सभी पिन पे चेक कर रहा हूँ, तो सभी पिन पे हमारा वोल्टेज शो कर रहा है उतना ही जितना हमारा इसमें पावर सप्लाई है। ये दोनों आईसी बिल्कुल तरीक़ा से शॉर्ट हो चुका है। तो यहाँ पे इस आईसी को चेंज करेंगे, उसके बाद हमारा साउंड आ जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम दोनों आईसी को चेंज कर लेते हैं, फिर मैं देखता हूँ कि इसमें जो प्रॉब्लम है हमारा सॉल्व हुआ कि नहीं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आईसी को हीटसिंक से लगा दिया है, और ये जब आप नट बोल्ट इसमें लगाते हो तो आप अच्छे तरीक़ा से इसको टाइट कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आईसी को चेंज कर दिया है। तो चलिए अब यहाँ पे इसको चेक करते हैं। यहाँ पे हमारा अब साउंड जो है आने लगा है। तो यहाँ पे हमारा आईसी का ही फॉल्ट था दोस्तों। तो हमारा वीडियो कैसा लगा दोस्तों, तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।